हेलो फ्रेंड्स, दिस इज माय फर्स्ट व्लॉग। ये हमारे छत का व्यू है। वो जो पीछे है वहाँ पर पहाड़ियाँ दिखती हैं। मैं वीडियो दिखाऊंगी आगे आपको, लेकिन कल से इतनी ठंड है ना, बहुत ज़्यादा, तो पहाड़ बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहे हैं। आज बहुत ठंड है। ठंड है ना आज बहुत। और वो देखो पहाड़ भी नजर नहीं आ रही है ना वहाँ से। मैं सोची पहाड़ कहाँ गायब हो गए। आपको दिखाई दे रहे हैं पहाड़? नहीं। बहुत ज़्यादा ठंड है, हम नीचे जा रहे हैं। ये अमरूद कैसे लगते हैं? ये बहुत अच्छे लगते हैं, खाने के लिए बहुत अच्छे हैं। मुझे तो पता भी नहीं ये कैसे लगते हैं, मैंने आज तक कभी मुझे ना अच्छे लगते हैं। तो हम नीचे आ गए हैं। तो आज मैं अपने ब्लॉग में आपको दिखाने वाली हूँ भुने हुए अमरूद, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं और खांसी और जुकाम का एकदम इलाज है। तो खांसी में खाएंगे तो बहुत एकदम ठीक हो जाते हैं। बच्चे भी बहुत स्वादिष्ट खाते हैं। ये देखिए एकदम देसी स्टाइल में आग में भून के दिखाएंगे हम। और इसे काले नमक के साथ खाइए, पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। और पुरानी से पुरानी खांसी और जुकाम होते हैं ना, उसका एकदम ये देसी इलाज है। ये देखिए भुनकर तैयार हो गए हैं, एकदम सॉफ्ट हो गए हैं ये। और हम इसे छीलकर इसमें नमक डालकर खाएंगे और तो बहुत ही अच्छे लगते हैं, स्वादिष्ट लगते हैं। ये देखिए गाइस, इतने अच्छे। ये देखो इन्होंने ये भुने हैं। क्या भुने हैं? ये भुने हैं अमरूद। कैसे लगते हैं रिया ये तुम्हें? बहुत अच्छे लगते हैं, खांसी के लिए बहुत अच्छे हैं। ना, खांसी के लिए बहुत अच्छे होते हैं ये अमरूद। तुम्हें कैसे लगते हैं ना? अच्छे लगते हैं। अच्छा, पर मुंह के बार खाते हैं तब वो खट्टे। मुझे इसके अंदर का खाना है छील के। मुझे तो पता भी नहीं ये कैसे लगते हैं, क्योंकि मैंने आज तक कभी नहीं खाए। मैंने गांव में खाए थे, रिया ने तो खाए। मैं आज खाऊंगी। ओके। मम्मी ने एक बार गैस पे भी भुना था। गैस पे तो अच्छा नहीं लगता। आग के भुने हुए ज़्यादा अच्छे लगते हैं। हाँ, इसीलिए हमने ये चलो आग पर भुने थे। चलो भाई। क्या खा रहे हो? अमरूद, भुना हुआ अमरूद। कैसा है? अच्छा है। अच्छा लगा? अच्छा, चिक्की तुम्हें कैसे लगा? नहीं खाया? ये ना चिक्की को अच्छा नहीं लगा, चिक्की ने नहीं खाया। ये देखो, ये दूसरी कटोरी गपागप खा रहा है, इसे अच्छा लगा है ना? ये एक कटोरी खत्म कर दी, दूसरी कटोरी ले ली, चिक्की की कटोरी ले ली।